कभी नोटिस किया कि जब आप या आपके कोई घर वाले सोते हैं रात में खर्राटे लेने लगता है, लेकिन क्यों? असल में रात को सोते समय हमारे मुंह और गले की मसल्स पूरी तरह रिलैक्स और ढीली पड़ जाती है और हवा का रास्ता थोड़ा नैरो हो जाता है। जब हवा नैरो बेड पासेज से गुजरती है तो वाइब्रेशन करती है, यही खर्राटे की आवाज का मुख्य कारण है। लेकिन कुछ और चीजें इसे और बढ़ा सकती हैं, जैसे मुंह का खुला सोना, मोटापा या नाक का ब्लॉकेज या एलर्जी। इसी सभी रीजन से गले का रास्ता और तंग हो जाता है और हवा गुजरते वक्त टिश्यू ज्यादा वाइब्रेट करती है, यही खर्राटों की आवाज पैदा करती है। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।